गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और मैं आज जा रहा हूँ टोयोटा वर्कशॉप पे क्योंकि गाड़ी में से कुछ प्रॉब्लम आ रही थी। सामने आपको टोयोटा का शोरूम दिख रहा होगा फ्रेंड्स। तो चलिए चलते हैं और प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आज ही की डेट में सही हो जाए हमारी गाड़ी, कोशिश करेंगे। तो जैसे ही हम पहुँचते हैं गेट पे, हमारे गार्ड भैया हमारे आते हैं, गेट खोलते हैं और हमारी प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई कर नोट करने के बाद हमें अंदर जाने देते हैं और पानी की बोतल से हमारा वेलकम करते हैं। पानी पीने के लिए बोतल दी जाती है और उसके बाद हम जाते हैं एडवाइज़र से मिलते हैं और अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मांगते हैं। तो वो टेक्निकल एडवाइज़र हमारे साथ में भेजते हैं गाड़ी चेक करने के लिए और हम निकल चुके हैं गाड़ी को चेक करने के लिए। तो आगे हमने ऊबड़-खाबड़ रास्तों पे गाड़ी को चलाया और चलाने के बाद हमें पता चला कि कोई भी नॉइज़ नहीं आ रही है। एडवाइज़र जी बोल रहे थे कि कोई नॉइज़ नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी में। तो हम जा रहे हैं फ्रेंड्स, चेकआउट कराते हैं वापस शोरूम में और चेकआउट करा के निकलते हैं अपने घर के लिए। बाय।